अस्सलाम वालेकुम गाइज़, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक-ठाक होंगे। तो आज एक नई वीडियो के साथ मैं हाज़िर हुआ हूँ। इसमें हम आजकल तो मोबाइल का दौर है, घड़ियों बहुत कम लोग इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जो लोग घड़ियों के शौकीन हैं उनके लिए ये वीडियो है। तो इसमें घड़ियों का जो सेल है वो अक्सर ख़त्म हो जाता है, घड़ियाँ रुक जाती हैं। तो उसके लिए हमारे पास ऐसा एक तरीका है जिसमें हम बगैर किसी पैसे खर्च किए हम घड़ी का सेल तब्दील कर सकते हैं और काफ़ी लंबे अरसे तक उसे चला सकते हैं। तो ये जानने के लिए कि वो सेल किस तरह से तब्दील होगा, कहाँ से लेंगे और ये सेल कितनी देर चलेंगे, तो ये सब देखने के लिए आपने ये वीडियो एंड तक लाज़मी देखनी है। जी गाइज़, हमारी बात हो रही थी कि वो ये सेल हमने कहाँ से लेने हैं। तो इसके लिए ये मेरे पास लेटर मौजूद हैं इस तरह के। ये 3 किस्म के लेटर हैं। तो इस लेटर में कोई लाइट वगैरह इसके पीछे नहीं है, ये देखें। और इस लेटर में एक लाइट मौजूद है इसके पीछे, ये है, ये वाली इसके पीछे एक लाइट मौजूद है। ये इस तरह का सेल है। और एक ये लेटर है, इसके पीछे भी एक लाइट मौजूद है, ये देखें इस तरह। और इसमें भी सेल मौजूद है। लेकिन इन दोनों, ये 2 लेटर हैं। ये बड़ा लेटर है, ये मोटा है, और ये जो है ये पतला लेटर है, बारीक है। दोनों में सेल का जो साइज़ है वो मुख्तलिफ है। तो घड़ी में कौन से सेल हमें डालने चाहिए, तो ये अब हम आगे देखते हैं। जी गाइस फ्रेंड्स, हम देख चुके हैं कि घड़ी में सेल किस तरह से डालने हैं, ये कैसे हमने इसको खोलना है। तो ये सेल कितनी देर तक चल सकते हैं। एक सेल जो है ये मैक्सिमम 6 माह तक चल सकता है। तो इस बारीक लेटर में जो सेल हैं वो 3 हैं, 3 बारीक सेल हैं, और ये टोटल 18 महीने तक चल सकते हैं। ये लेटर हम अक्सर ये इस्तेमाल नहीं करते ये सेल वगैरह, और ऐसे ही फेंक देते हैं। और इस तरह से ये सेल हम घड़ी में यूज़ करते हुए अपने फ्री में घड़ी को सेट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी, यूज़फुल होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर लाज़मी करें। शुक्रिया।